एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का हमारे इस लाइफ स्टाइल सुनील मौर्य चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको मौसम में होने वाले सर्दी, जुखाम, खांसी और बदन दर्द या बॉडी में किसी भी तरह का दर्द हो, हाथ पैर, इन सभी को ठीक करने के लिए एक ऐसी औषधि के बारे में बताएंगे जिस औषधि को अपनाकर आप अपने इस तरह की समस्या से सिर्फ एक रात में छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं इस औषधि के बारे में। तो इससे पहले हम आपको ये बात बता दें कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इसके साथ ही नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दें। तो आइए शुरू करते हैं अब। दोस्तों, धरती पर कच्ची हल्दी भी एक बहुत ही गुणकारी औषधि के समान है जिसे हम हर घर में पाई जाती है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें कच्ची हल्दी को यूज़ करना है सूखी हल्दी की जगह, क्योंकि कच्ची हल्दी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और इसका यूज़ करने का जो तरीका है वो बहुत ही आसान है। तो आइए जानते हैं कि इसको यूज़ कैसे करना है। कच्ची हल्दी का एक छोटा पीस लें और एक गिलास दूध को अपने किसी भी पतीले में गैस पर रख कर बॉईल करें। जब हल्का गुनगुना वो दूध हो जाए तो उसमें कच्ची हल्दी को बढ़िया से धोकर कूट कर और अदरक की तरह कूट कर उसको दूध में बॉईल करें। जब तक कि खूब बढ़िया अपना कलर छोड़ ना दे तब तक उसको बॉईल करते रहें और उसमें थोड़ी सी मात्रा में हल्का मीठा करने के लिए आप उसमें गुड़ डाल दें दोस्तों, और इसको छान कर पी लें। ये आपको हर तरह की समस्या, सर्दी, जुखाम, बदन दर्द हो या मौसम के होने वाले परिवर्तन के कारण कोई प्रॉब्लम होती है, इन सभी के लिए ये बहुत ही गुणकारी औषधि है। तो दोस्तों, हमारा द्वारा बताया गया वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।